इंस्टाग्राम पे वाली रील देख रखी है? कौन सी? जब मेरा दोस्त गाड़ी चलाता है तो ये वाला गाना हमेशा याद आता है, पता नहीं किस रूप में आके नारायण मिल जाएगा। यार बात ये लोग पता नहीं मेरे साथ बैठने में डरते हैं। अरे तो बहुत बड़ा राइडर है भाई, लगता है। तुम तीन अच्छा अबे सो हे गाइस, गुड इवनिंग एंड वेलकम बैक इन द। और अभी वही हम चारों ही जा रहे हैं घूमने के लिए। आगे बस अंतर इतना कि आगे हम लोग थे गाड़ी में और अभी हम लोग हैं स्कूटी और बाइक में। और आज तो भाई अपनी बुलेट भी लाए हैं। क्यों? तो चलो अब हम चलते हैं घूमते घूमते साइड, शायद ऐसी हार्ट साइड जाएंगे। तो कुछ नहीं, फिर मिलते हैं आपसे अब। हेलो गाइस। सो गाइस, तो कौन मिले हमें? बदनाम राजा। जानते ही होंगे ये बदनाम राजा। हेलो, गुड मॉर्निंग। हेलो हेलो हेलो। जो बदनाम राजा बोल रहे हैं, आप लोगों को बताता हूँ मैं ये आदमी कौन है। ये आदमी है, चुप रे, सच्चाई बता दो। कुछ नहीं, कोई नहीं है। ये आदमी है बहुत अच्छा, वर्ल्ड का सबसे अच्छा सबसे अच्छा आदमी। अच्छा अबे बढ़िया चीज बोल रहा था मैं तेरे को, वर्ल्ड का सबसे अच्छा आदमी। चले फिर, चलो। ऐसी पुलिस वालों का गाड़ी आएगा, उनके आते हैं। कुछ बोलना चाहोगे भाई के ब्लॉग में? ऊपर चल रहे हैं यार, भाई को लाइक भूल देता मैं यार। हाँ, इस भाई को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब और बकचोदिया दोनों करते, सब करते रहे। उनका भी जमाना करता है। तो गाइस, तो हमें यहाँ के लौंडे डरा रहे हैं। कोई बोल रहा है चालान हो रहा है, कोई नहीं बोल रहा है। खाली हमारे साथ गाइस हम देंगे चकमा, इसको जाने दो। अगर इसका चालान हो गया तो हम वापस आए। शाबाश बेटा। हमें यार कोई बोल रहा है कुछ चालान हो रहा है, कोई बोल रहा है चालान नहीं हो रहा है। पता नहीं क्या है सीन। चलो देखते हैं आगे। ये चेक करो गाइस, हमारे राइडर बुलेट राजा। एग्जॉस्ट बहुत सही लग रहा है। कौन है? कौन था ये जोकर? कौन था ये जोकर? ये बड़े भाई घर भाई, क्या कह रहा हूँ? मेरे को जोश मत दिलाओ, इसमें इसमें लेने का मन कर रहा है। मालिक बढ़िया। मैं कह रहा हूँ मेरे को जोश मत दिलाओ, इसमें करने का मन कर रहा है। और बैकफायर मार, बैकफायर मार, बैकफायर मार। पुलिस वाले आ गए यार बैकफायर के चक्कर में। अरे मैंने देखा नहीं। इनके सामने अगर चुपचाप चलोगे ना, कुछ नहीं बोलेगा। घुमाने की कोशिश करोगे तब आते हैं सामने। हाँ, ये बैकफायर आगे एक बार तो यहाँ तक हो गया था, कह रहा हूँ। एक बार तो यहाँ पे इधर पे जब आया ना रोकता यहाँ पे चुप गया था, कह रहा हूँ एक बार। इधर ही चिपका दी थी। मेरे हाथ में कैमरा देखा था उसने। हाँ कैमरा देखा तो कुछ नहीं बोला। Guys, please always wear helmet. अभी I am sorry for that. हम लोग तो अभी लोकल में घूम रहे, तो हम लोगों ने हेलमेट वेयर नहीं किया है। नहीं, बट आप लोग पक्का लोकल करना। में भी लोकल में हेलमेट वेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस खुदा ना खास्ता कुछ भी हो सकता है गाइस, समझ रहे हो? खुदा ना खास्ता। तो ऑलवेज वेयर हेलमेट। yes, wear your helmet. It's your safety. फॉर योर सेफ्टी का। It's your safety. Not for your safety. It's your safety. ओके सर। तो गाइस, तो ये झंडे निकल चुके हैं आगे से, तो इसे लगा रहे हैं फिलहाल। और मैं आपको भी बैक फायर चेक कराता हूँ। बहुत मस्त बैक फायर मार रही है बाइक। रुक जा, मैं चला रहा हूँ। सो गाइस, अब तुम्हारा भाई राइड करेगा। हो गया सही है।
यार मैं नहीं बैठ रहा उधर। ओए इधर अनमोल, तू इधर बैठ, तू ये जरा वीडियो बनाएगा, पकड़ वीडियो में यार। बात ये लोग पता नहीं मेरे साथ बैठने में डरते हैं। अरे लो। बहुत बड़ा राइडर है भाई, डर लगता है। तुम तीनों उधर ही बैठो, तुम सुन वीडियो सुन बना पहले ले। यहाँ देख, इधर दिखा। तूने इंस्टाग्राम पे वाली रील देख रखी है? कौन सी? जब मेरा दोस्त गाड़ी चलाता है तो ये वाला गाना हमेशा याद आता है, पता नहीं किस रूप में आके नारायण मिल जाएगा। इधर वीडियो, तुम मेरा वीडियो बनाना गाड़ी में। हाँ वीडियो बना। हम बना देते। हम बना देते, जहाँ तुम से तीनों जा। सो गाइस, ड्राइवर चेंज हो गए हैं और ये है हमारा बोन। चाबी ऑन करनी पड़ती है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ब्रेक नीचे होता है। चल चल चल, तू मत करना, आर्मी एरिया है। तो गाइस हम निकल चुके हैं अब। तो गाइस आपका छपरी ब्लॉगर जाते हुए अबे साले कभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता। ऐसे चलता है, साथ साथ नहीं चलता है, देखो गाइस। और हम आपने पहले भी देखा होगा, पहले वीडियो में, सॉरी है, आपने पहले भी देखा होगा मैं कितने स्लोली ड्राइव कर रहा था। बट जो हमारा यूट्यूब ब्लॉगर है ना, बहुत फास्ट चलाता है। तो इनसे ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि ये स्लो चलाए, क्योंकि यहाँ की सड़कें तो अभी नई नई बन रही है, अभी स्टार्ट नहीं हुआ पूरा। तो गाइस, अरे आराम से भैया, आराम से भैया, बहुत किनारे। हॉर्न दे रहा, रुकती भी दे रहा। तो काट ली, तो काट ली। iPhone 18 Pro Max Pro, iPhone 18 Pro Max Pro। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। सो गाइस देखिए, हैवी लोडेड ट्रक। तो गाइस, जैसा कि आपने देखा, यहाँ की सड़कें बहुत ही ख़राब हुई है, दयनीय हालत है सड़कों की। और ये हमारा NHPC निकाल पानी। नदी का दिखाना भी। सेकंड गियर में खिंच जाती है, सेकंड थर्ड में। तो गाइस ये देख सकते हो आप, और ये हमारे साउंड बहुत आ रहा है। हमारे रिजुअल ब्लॉग्स। और साउंड सुनाता हूँ गाइस मैं आपको। तो है गाइस, तो फाइनली कैमरा हमने टेक ओवर कर लिया है और अब आप ब्लॉग में हमें देखोगे। इससे पहले तक तो दादा ही बना रहा था ब्लॉग, अब मैं बनाता हूँ। तो चलो एंजॉय करोगे ब्लॉग, देखो। बाय, टेक केयर। तेल बंद कर। तेल कहाँ पे से बंद होता है भैया? अरे सो गाइस, तो अभी हम लोग रुके हैं हार्ट कैफे में। अब कुछ पेटीज वगैरह खाते हैं, पनीर पेटीज। शायद पनीर पेटीज ही खाएंगे, आलू वाले मज़ा नहीं आता यार, आलू वाले में उतना सही नहीं लगता है। ये डबल स्टैंड में डाल लें बस। हेलो ठाकुर साहब, चलो ऑर्डर दे दो फिर। पैसे वाले बाइक, इन्होंने नई बाइक ली है, मैं बताना भूल गया। बाइक नहीं लिया भाई, इन्होंने नई बाइक ली है, बता रहे नहीं, इन्होंने नई बाइक ली है बुलेट, तो पार्टी करा रहे हैं। तो गाइस, अब तक पनीर पेटीज भी आ चुका है, एक बाइक खा भी लिया है मैंने साइड में से, और सभी लोग खा रहे फिलहाल तो। दोबारा एक वैसे खाओ तो, एक बार वैसे मैं खाता हूँ, फिर मिलता हूँ आपसे। पेटीज भी खा लिया और अभी फिलहाल मैं पी रहा हूँ आनंदा का केसर बादाम मिल्क, बहुत टेस्टी हो रहा है।
बहुत सही हो रहा है। और इसके अंदर इसकी एक खास बात ये है कि ना इसके अंदर मतलब काजू बादाम के छोटे छोटे पार्टिकल्स भी हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स है, तो उससे और भी टेस्ट बढ़ गया इसका। तो चलो फिर हम चलते सीधे घर और अब मुलाकात होती है आपसे सीधे घर में। भाई साहब बैक फायर चेक करो, बैक फायर। ओ भाई और एक बार मजा आ गया यार। भाई अभी इसने मेरे हाथ से फोन उड़ा लिया था।